हाय गाइस, कैसे हैं आप लोग। मैं हूँ प्रिंस और मैं आपको एक चीज़ दिखाने वाला हूँ। आज मेरा गला ख़राब हो चुका है गाइस। गला पूरी हालत ख़राब है। देखिए कितनी ठंडी है, इसलिए मैं पूरी जैकेट सब कुछ पहन के रखा हूँ। चलिए हम दिखा। ये है गाइस वो चीज़ जो मैं दिखाने वाला था। ये गाइस मतलब ऐसी रॉड है जिसको हम यहाँ से ऐसे करके ऐसे तोड़ देंगे तो ये इसमें लाइट जलने लगती है। अंधेरे में कर देंगे तो लाइट जलने लगती है, क्योंकि गाइस ये पहले 2-3 दिन पहले तोड़ा गया है तो इसमें नहीं दिख रहा है। मतलब 12-13 घंटे ये जलता है, तभी इसमें लाइट नहीं है। लेकिन जब ये वो हो जाता है, जब शुरू में तोड़ा जाता है तब इसमें लाइट रहती है। देखिए